ये खस्ता कचौड़ी। क्या आप अपनी आवाज में ही कचौड़ी बोलते हैं या किसी एक्टर की भी आवाज में कचौड़ी नहीं बोल भाई सकते? साहब, एक्टरों की आवाज में भी बोल देंगे। देखिए नाना पाटेकर किस प्रकार कचौड़ी बेचेंगे। अरे आ जाओ जल्दी से कचौड़ी ले ले, खस्ता कचौड़ी जल्दी से बोल रहा है नाना नाना नाना। अरे नाना पाटेकर। अच्छा है, आप संजय दत्त जी किस प्रकार कचौड़ी बेचेंगे? अरे मामू कचौड़ी खा ले कचौड़ी, अरे टेस्टी कचौड़ी बोले ना संजू बाबा कचौड़ी खाने का। आप परेश रावल किस प्रकार बेचेंगे? ये रे दे बस साल कचौड़ी खा ले, मत वरना तेरे को ठोक डालेगा। ये रे राजू जल्दी से आ कचौड़ी। अब सैफ अली जी किस प्रकार कचौड़ी बेचेंगे? अरे यार वाह, आई मीन यार कचौड़ी खाओ यार, वाह वाह वाह। अमरीश पुरी जी आ गए। अरे भाई, अरे कचौड़ी खाइए, अरे खस्ता कचौड़ी, अरे ताजा, आइए जरूर। सन्नी देओल आ रहे हैं अब। और ये मेरी ताजी कचौड़ी खाइए, ताजी कचौड़ी खाएंगे तो आप सेहतमंद रहेंगे। जल्दी से खाइए, सातों को साथ नहीं मारूंगा, कचौड़ी खा के मारूंगा सबको।